है? सॉसेस का ज़माना है। और सॉस में क्या है पता ही नहीं। हाँ। चटनी में पता होता था कि धनिया डाला, पुदीना डाला, अदरक डाला, हरी मिर्च डाली है और इसकी स्वाद ही निराली है। तो वो क्या था कि उसको खाने से एक बार देखो, धनिया, पुदीना और उसके अंदर पिपरामेंट की जो खुशबू वो अलग से, और वो थायराइड की बीमारी की सबसे बड़ी दवा है। अच्छा, वो जो चटनी है धनिया पुदीने की। हाँ, जिनके परिवार में थायराइड की प्रॉब्लम शुरू हो गई है, मैं तो कहता हूँ भैया घर में चटनी खत्म मत होने देना।